डैम क्या होता है? डैम का मतलब बांध बोलते हैं। हमें डैम की आवश्यकता क्यों होती है? क्योंकि डैम की आवश्यकता इसलिए होती है क्योंकि खेती के लिए पानी चाहिए, ठीक है, सिंचाई के लिए पानी हमारे को आवश्यकता होती है, इंडस्ट्री के लिए पानी चाहिए, पीने के लिए पानी चाहिए, जानवरों के लिए पानी की आवश्यकता होती है। तो बहुत ज्यादा मात्रा में हमारे को पानी की आवश्यकता होती है। जब बारिश नहीं आती तो इन्हीं पानी का हम क्या करते हैं? इस्तेमाल कर लेते हैं, ठीक है। इसलिए हमारे को डैम की क्या होती है? आवश्यकता होती है। लेकिन इसका घाटा क्या होता है? कि घाटा ये होता है कि जब डैम बनाया जाता है तो आसपास का जो क्षेत्र है वो पूरा पानी इसके अंदर डूब जाता है। डैम टूट जाता है तो क्या बहुत ज्यादा मात्रा में बाढ़ आ जाती है। आजकल आप देखो पंजाब में क्या हो रहा है, बहुत ज्यादा मात्रा पानी छोड़ दिया गया, इसके वजह से क्या ओवरफ्लो हो गया है। पंजाब से पानी होते हुए हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान और अन्य राज्यों के अंदर चला गया है, ठीक है। तो ये इसका क्या होता है? ड्रॉबैक होता है।